गर्मियों में कैट को चिकन दें या फिर जो होममेड डाइट है वो दें या जो एग वगैरह है वो दें। बिल्कुल कि कुछ लोगों ने पूछा कि क्या कैट को फ्लीस के लिए टिक्स के लिए इंजेक्शन लगवा सकते हैं, क्या इंजेक्शन होता है। जैसे है कि पाकिस्तान में कितने पैसे लगते हैं न्यूरो सर्जरी के। बेसिकली यहाँ पे अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है साद और उम्मीद आप सब लोग बहुत ज़्यादा ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों ने मुझसे जो क्वेश्चन पूछे थे, जब मैंने कहा था कि मुझसे क्वेश्चन पूछे मैं Q&A वीडियो बनाऊंगा, तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, लेकिन मैं मैक्सिमम क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करूँगा आज की वीडियो में। और आज की वीडियो में हमारे साथ मोटू फिर से आ गई है। हेलो कर दो, हेलो कर दो, हेलो। तो मोटू ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, तो बड़ा मज़ा आने वाला है। आज की वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा, थोड़ी लंबी वीडियो होगी लेकिन आप लोगों को बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। वीडियो की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे जो मैं पहला क्वेश्चन ले रहा हूँ, बेसिकली बहुत सारे लोगों ने एक ही तरह का क्वेश्चन पूछा था मेरे से, क्योंकि अब गर्मियाँ आ रही हैं तो लोग पूछ रहे थे कि यार मेरी बिल्ली कम खाने लग गई है, मेरी बिल्ली कमज़ोर हो रही है, उसके बाल उतर रहे हैं, तो इसकी क्या रीज़न है। मैं आप लोगों को सिंपली बता देता हूँ कि गर्मियाँ जब आती हैं तो बिल्लियाँ कम खाती हैं, ज़्यादा सोती हैं। उसकी एक बेसिक रीज़न ये भी है कि सर्दियों में बिल्लियाँ ज़्यादा खाती हैं ख़ुद को गर्म रखने के लिए, गर्मियों में उनको इतनी ज़रूरत नहीं होती, तो गर्मियों में कम भी खाती हैं, ज़्यादा लेज़ी भी रहती हैं। और जो कोट शेडिंग है वो भी ज़्यादा होती है। वो क्यों होती है? जहाँ जहाँ पे कैट्स को फील होता है अपनी बॉडी के अंदर कि मुझे इरिटेट कर रहे हैं उसके बाल, या वहाँ पे बाल ज़्यादा हैं, वो खुद ही उस जगह से बाल जो है वो अपने रिमूव कर देती है। तो जितने भी लोगों को ये कंसर्न है कि यार गर्मियाँ आ गई हैं तो कम क्यों खा रही है मेरी बिल्ली, या मेरी बिल्ली कमज़ोर क्यों हो रही है, तो वो आप लोगों को शायद इस वजह से भी लगता है कि कोट उतर जाता है, उसका बाल कम होने लग जाते हैं। तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जैसे सर्दी आने लग जाएंगी आप देखेंगे कि आपकी कैट की जो हेल्थ है वो दोबारा से इंक्रीज़ करना शुरू हो जाएगी। उसके बाद जो क्वेश्चन है वो एक ही तरह का क्वेश्चन है कि किटन को कब अडोप्शन के लिए, सेल के लिए अलग कर देना चाहिए माँ से, और किटन को कब बाथ देना चाहिए, और किटन को कब से खाना खिलाना शुरू करना चाहिए। तो पहली बात की कि कब अलग करना है, मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कम से कम 50 to 60 डेज़ तक उसको मदर फीड पे लाजमी रखें, साथ साथ उसकी जो डाइट है वो देते रहें, क्योंकि मदर फीड पे रहेगा तो इम्यूनिटी उसकी इंक्रीज़ करेगी, आगे जो बीमारियाँ हैं वायरल डिजीज़ से लड़ने के लिए काम आएगा। और जहाँ तक बात है बाथ देने की, तो कम से कम भी 2 महीने वेट करें इस चीज़ को। मैं कहूँगा कि 2 महीने बाद भी आप लोग अगर नहीं देते तो कोई मसला नहीं है। और जहाँ तक बात है खाना कब से देना शुरू करना, चिकन कब से देना शुरू करना, जैसे ही किटन जो है वो 1 मंथ का हो जाए उससे आप तब से ही ट्रेन करना शुरू कर दें, बॉयल चिकन देना शुरू कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाउ टू लुक आफ्टर अ फीमेल कैट आफ्टर स्पेस सर्जरी। बेसिकली वो पूछना चाह रहे हैं कि स्पेस सर्जरी के बाद कैट की कैसे केयर की जा सके। बेसिकली आप लोगों ने क्या करना है, एक तो उसे उछलने कूदने से बचाना है कि उधर छलांगे चलूंगे ना मारिए इस चक्कर में, लेकिन आप लोगों ने उसको किसी बास्केट में या किसी केज में बंद नहीं कर देना। मैंने कुछ ऐसी कैट्स देखी हैं जो कि सर्जरी के बाद आप लोग बंद कर देते हैं और उनकी डेथ हो जाती है, किस वजह से, स्ट्रेस की वजह से। तो आप लोगों ने इस चीज़ का ख्याल रखना है, और उसकी जो एंटीबायोटिक्स हैं 3-4 दिन तक जो भी लगती हैं वो आप लोगों ने करवानी है। उसका जो ज़ख़म है वो अपने डेली पायोडीन से, जो भी एंटीबायोटिक्स आपको डॉक्टर दे, आपने उसके साथ साफ़ लाजमी करना है भाई। इसके अंदर यही चीज़ें एहतियात करने वाली होती है। तो मोटो को हम वापस ले आए हैं, भाग गई थी। ये बिल्लियों के साथ वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है। और उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि क्या ब्रदर सिस्टर की मेटिंग करवा सकते हैं। बेसिकली जो एक ही लाइक आप कह लें कि अगर ब्रदर सिस्टर हैं या फिर वो अगर माँ बेटा हैं आपस में कैट, तो क्या उनकी मेटिंग तो हो जाएगी, लेकिन इसमें रिस्क होता है थोड़ा सा, जेनेटिक प्रॉब्लम आ सकती हैं। अब डिफरेंट तरह की जेनेटिक प्रॉब्लम आ सकती है। अगर फीमेल कैट में या मेल कैट में कोई प्रॉब्लम है ऑलरेडी, अगर वो अपने बच्चे से मेट होता है या अपने भाई या बहन से मेट होता है, तो वो जो जेनेटिक प्रॉब्लम है ऑलरेडी उसके अंदर वो डबल हो सकती है, और जो उसके किटन आएंगे उनके अंदर भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लोग नहीं करवा सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम आ सकती है इसके अंदर। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि अक्सर जो फीमेल कैट है वो बच्चे देने के बाद वो बहुत ज़्यादा सांस ले रही होती हैं, जैसे उनको सांस में प्रॉब्लम आ रही होती है। ऐसा होना बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है। सर्दियों में भी ऐसा होता है। डिलीवरी से कुछ टाइम पहले से लेकर डिलीवरी के कुछ टाइम बाद तक कैट्स बहुत ज़्यादा ज़ोर से सांस ले रही होती हैं, लेकिन गर्मियों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है। इसमें सिर्फ आप लोगों ने ये ख्याल रखना है कैट जो है वो हाइड्रेटेड रहे, उसको पानी की जो पानी वो पीती रहे, वो डिहाइड्रेटेड ना हो उसके, क्योंकि बच्चे देना कोई आसान बात तो है नहीं, कैट ने भी थकना ही है, कैट को भी प्रॉब्लम आती है, तो वो इस वजह से उसके जो असर हैं वो नज़र आ रहे होते हैं कैट्स के अंदर, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली ज़्यादा बात नहीं होती। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि भाई ये पूछना था कि होममेड कैट फूड बनाने का आपने कहा था, अगर उसमें चावल की मिकदार थोड़ी ज़्यादा हो जाए।
मैंने जो आपको मिकदार बताई है वो मैक्सिमम मिकदार कह सकते हैं आप उसको, उससे ज़्यादा आप लोगों ने नहीं डालनी। कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो अपने डाइट में कम से कम रखने हैं, 15 to 30%, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, बल्कि 15 to 20% से भी ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो कोशिश करें कि 70 to 80% जो है वो उसके अंदर मीट यूज़ करें, उसके अंदर प्रोटीन यूज़ करें। तो उसके अलावा आलू अगर डालना है वो भी 5 to 10% आपने डालना है, अगर चावल डालना है वो भी 5 to 10%, और टोटल जो कार्बोहाइड्रेट्स बन जाएंगे वो उसके अंदर वो 20% तक बन जाएंगे। और फिर एक बहुत ज़्यादा अहम क्वेश्चन है, उसका मैं आंसर पहले देना चाहूँगा। वो ये कि कुछ लोगों ने पूछा कि क्या कैट को फ्लीस के लिए, टिक्स के लिए इंजेक्शन लगवा सकते हैं, क्या इंजेक्शन होता है? इंजेक्शन होता है, ओरल मेडिसिन भी होती हैं, लेकिन बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि जो फ्लीस है, जो टिक्स हैं, वो ज़्यादातर जो है उसका मामला एक्सटर्नल बॉडी के साथ है। तो आप लोगों ने उसके ऊपर जो स्प्रे रिकमेंडेड है या जो उसके लिए क्रीम रिकमेंडेड है वो आप लोगों ने यूज़ करनी है। अगर आप लोग ओरल मेडिसिन यूज़ करते हैं और उससे टिक्स मर भी जाती हैं, फ्लीस मर भी जाती हैं, लेकिन उसके खून के अंदर वो पॉइजनिंग जा सकती है, जिसकी वजह से जब वो खून चूसती है, फ्लीज या टिक्स जो खून चूसती होती हैं वो मर जाती हैं, उसके खून में भी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये पॉइजनिंग होती है जिसकी वजह से टिक्स एंड फ्लीज मर रही होती हैं। यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा वो है कैट को रोटी दे सकते हैं या स्वीट्स। जहाँ तक बात है रोटी की, तो बिल्कुल भी आप लोगों ने नहीं देना, कार्बोहाइड्रेट्स हैं। अगर आप खाली रोटी ही उसको दे जाएंगे, पूरे दिन में 1 या 2 दफ़ा देते हैं या हफ्ते में भी 3-4 दफ़ा देते हैं, वो भी रिकमेंडेड नहीं है। हाँ, अगर आपकी कैट आप वैसे ही कभी डाल देते हैं, हफ्ते में 1 दफ़ा या महीने में 2-3 दफ़ा वैसे ही डाल देते हैं, वो अलग चीज़ है। उसके अलावा जहाँ तक बात है स्वीट्स की, तो कैट्स को मीठा नहीं देना, वो इनको ज़्यादा डाइजेस्ट नहीं होता, लूज़ मोशन भी लग सकते हैं, उसके अलावा भी प्रॉब्लम आ सकती है। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा ऑनलाइन स्टोर विजिट नहीं किया तो लाजमी कर लें। यहाँ पे कैट्स एंड डॉग्स रिलेटेड बहुत सारी प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगी, जिनमें शैम्पूज़, फ़िश ऑयल, मल्टीविटामिन और ऐसी बहुत सारी प्रोडक्ट्स जो आपके कैट्स एंड डॉग्स के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेकआउट कर सकते हैं। एक और बहुत कॉमन क्वेश्चन लोगों ने पूछा है, क्या गर्मियों में कैट को चिकन दें या फिर जो होममेड डाइट है वो दें या जो एग वगैरह है वो दें? बिल्कुल दें, वो उनकी ज़रूरत है अगर हम अपने हिसाब से देखी जाएंगे। और फ़िश ऑयल का भी कुछ लोगों ने पूछा है कि गर्मियों में दें, तो फ़िश ऑयल में बेसिकली ओमेगा 3, ओमेगा 6 और कुछ साल्मन आइन अगर आप दे रहे हैं तो उसके अंदर कुछ विटामिन भी होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कैट के लिए। वो गर्मी हो या सर्दी हो, वो उनकी एक नीड है। मीट जो है वो उनकी नीड है, उन्होंने वही खाना है। उन्होंने हमारी तरह शरबत नहीं पीने, उन्होंने हमारी तरह गन्ने का जूस नहीं पीना। तो उनकी जो नीड है उन्होंने, आप लोगों ने उसके हिसाब से ही उसको चीज़ प्रोवाइड करनी है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो न्यूटर सर्जरी के हवाले से है कि पाकिस्तान में कितने पैसे लगते हैं न्यूटर सर्जरी के। बेसिकली यहाँ पे डिफरेंट रेट है, हर किसी का, हर डॉक्टर का डिफरेंट रेट है, हर हॉस्पिटल का डिफरेंट रेट है। लेकिन आप लोगों को यहाँ पे 4000 से लेके 7 से 8000 में कैट न्यूट्रिंग, स्पेइंग की बात नहीं कर रहा, उसमें आपकी कैट जो है वो न्यूटर हो जाएगा, मेल कैट। अगर स्पेइंग की बात करें तो स्पेइंग जो है वो यहाँ पे कम से कम भी 6-7 हज़ार से शुरू हो के 12,000 रुपये तक की रेंज में जाता है। इस रेंज में आप लोगों को यहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्या कैट को रोज़ रोज़ नहला सकते हैं, क्या उसके बालों पे कोकोनट ऑयल अप्लाई कर सकते हैं? पहली बात है रोज़ रोज़ नहलाने की, तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं करूँगा कि आप 2 हफ्ते से पहले भी नहलाएं। महीने में आप अगर 1-2 दफ़ा नहलाते हैं रिकमेंडेड है। उसकी वजह ये भी है कि ज़्यादा नहलाने से जो कैट का जो हेयर फॉल है वो ज़्यादा शुरू हो जाता है। कुछ कहते हैं कि नहलाएं हेयर फॉल कम होगा, लेकिन ज़्यादा नहलाने से उसकी जो बालों की जड़ें हैं वो कमज़ोर होती हैं और हेयर फॉल भी बढ़ता है। तो दूसरी बात है कोकोनट अप्लाई करने का, कोकोनट ऑयल अप्लाई करने का। तो कोकोनट ऑयल किसी किसी कंडीशन के अंदर अप्लाई किया जाता है, ऐसा नहीं है कि आप हमेशा उसको नहलाएं या उसको लगा दें। तो इस चीज़ से भी आप लोगों ने परहेज़ करना है। फिर एक क्वेश्चन ये है कि कैट जो है वो जब एक दफ़ा बच्चे रहे थे उसके बाद कितने दिन के बाद हीट पे आती है? बेसिकली आप कुछ भी नहीं कह सकते कितने दिन बाद आएगी, 10 दिन बाद भी आ सकती है, 15, 20, 25 दिन बाद। लेकिन जो नॉर्मली वो डेज़ लेती है वो 1.5 से 2 महीने के बाद हीट पे आती है। ख़ास तौर पर जब बच्चे जो हैं वो अच्छी तरह से ग्रो कर जाते हैं और बच्चे जो हैं वो उसको छोड़ने लग जाते हैं, मदर कैट को वो खुद से अच्छी तरह खाने लग जाते हैं, उसके बाद ज़्यादातर कैट हीट पे आती है। फिर एक क्वेश्चन ये है कि होप यू आर डूइंग वेल। मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरी कैट 7 मंथ की है और हीट पे आती रहती है, क्या अभी मीटिंग करवा लें? बिल्कुल भी मीटिंग नहीं करवानी, बहुत ज़्यादा इमेच्योर एज है उसकी मीटिंग के लिए। उसके लिए बहुत सारे ख़तरे हो सकते हैं, उसकी किटन्स के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरे हो सकते हैं। आप कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसका टाइम ऐसे ही निकाल दें, स्किप करवा लें। शुरू में कैट में हीट पे आती है तो वो 2-3 दफ़ा कंटिन्यूसली जल्दी आती है, लेकिन उसके बाद वो थोड़ा सा वक्फा लेती है 2 से 3 महीने का अक्सर। तो इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप वेट करें कम से कम उसको साल का होने दें, फिर आप उसकी मीटिंग करवाएँ। और फिर जो लास्ट क्वेश्चन है वो मेरी ज़ात से रिलेटेड है। अब्दुल्ला भाई पूछ रहे हैं कि हेटर्स के लिए क्या कहना चाहेंगे?
पहली बात तो ये कि मेरे पेज के ऊपर, मेरे चैनल के ऊपर 95% से ज़्यादा या 97% पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, आप लोग देख सकते हैं पिक्चर के अंदर, और 2 से 3 या 4% जो है वो नेगेटिव रिस्पॉन्स है। और दूसरी बात ये है कि कुछ दिन पहले कुछ वेटरनरी स्टूडेंट्स ने ये शोर मचाया कि मैं मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता हूँ यहाँ बैठ के, जिनकी वजह से कैट्स को प्रॉब्लम हो सकती है। पहली बात कि मैं इस बात के सबसे बड़ा हामी हूँ कि आप लोग डॉक्टर के पास जाएँ। अगर आप लोग मेरी सारी वीडियोस देखते हैं तो आपको पता होगा कि मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि डॉक्टर को ही, वेट को ही सबसे पहली प्रायोरिटी देनी है। और दूसरी बात ये, यहाँ पे अगर मैं कोई छोटी मोटी मेडिसिन कह लें, प्रोडक्ट कह लें, रिकमेंड करता हूँ तो वो सेफ़ होती है, वो ऐसी नहीं होती कि वो आप देंगे तो उससे कोई प्रॉब्लम हो जाएगी। और तीसरी बात ये है कि बहुत सारे लोग हैं, 70% से ज़्यादा इलाका जो है पाकिस्तान में या इंडिया में, वहाँ पे वेटरनरी डॉक्टर नहीं पाए जाते। अगर मेरी वजह से किसी की थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है तो उसमें कोई शोर मचाने वाली ज़रूरत नहीं है। खैर उनके साथ सेटलमेंट हो गई थी, उनको भी समझ आ गई थी, कुछ मुझे भी उनकी बातों की समझ आ गई थी, तो इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन मुझे इस बात का बड़े अच्छे तरीके से अंदाज़ा है कि जो मैं काम कर रहा हूँ आप लोगों के लिए या अपने लिए खुद के लिए कर रहा हूँ, जो काम भी कर रहा हूँ, इसके लिए बहुत सारे ख़तरे हैं, आगे बहुत सारी रुकावटें हैं, बहुत सारे लोग आएंगे मेरे रास्ते के ऊपर। लेकिन अगर आप लोग सपोर्ट दिखाएं, प्यार दिखाएं तो कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। तो अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई तो मुझे लाजमी बताएं कि मैं इस तरह की वीडियोस और लाऊं या ना लाऊं, या आप लोगों की पसंद को भी डिपेंड करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।